नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूंगा बेस्ट मिक्सर ग्राइंडर अंडर 1500 रुपीज, 1500 रुपये से कम कीमत में बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर। दोस्तों, 1500 रुपये से कम कीमत में अभी एक बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर है अगारो ब्रांड का। अगारो ब्लिट्स मिक्सर ग्राइंडर की बिक्री कीमत है मार्केट में 1450 रुपये। 1500 रुपये से कम कीमत में यह मिक्सर ग्राइंडर द बेस्ट ऑप्शन है मार्केट में। दोस्तों, अगारो ब्रांड के इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं अगारो ब्लिट्स मिक्सर ग्राइंडर के खास टेक्निकल फीचर्स। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। यह बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर मशीन कर सकता है वेट एंड ड्राई ग्राइंडिंग, मिक्सिंग, ब्लेंडिंग। इसमें है 750 वाट का मोटर और यह आता है 3 स्टेनलेस स्टील जार के साथ। अगारो ब्रांड देती है अपनी इस बढ़िया बेस्ट सेलिंग मिक्सर ग्राइंडर जो उपलब्ध है 1500 रुपये से कम कीमत में 1 साल की कंप्लीट वारंटी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं अगारो ब्लिट्स मिक्सर ग्राइंडर मशीन के मोटर फीचर्स। इसमें दिया गया है 750 वाट का दमदार मोटर और उसके मोटर में है 100% कॉपर कॉइल। साथ ही मोटर को ओवरलोड से बचाने के लिए दिया गया है ओवरलोड प्रोटेक्शन। मोटर यूनिट बना हुआ है ABS प्लास्टिक में और मोटर यूनिट के नीचे है नॉन स्लिप रबर फीट। अगारो ब्रांड के इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर मशीन के 750 वाट मोटर में है इतना दम कि वह ब्लेड को घुमा सकता है 18,500 बार 60 सेकंड में। वहीं इसके कॉपलर बने हुए हैं हाई क्वालिटी नायलॉन प्लास्टिक में। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं अगारो ब्लिट्स मिक्सर ग्राइंडर मशीन के जार फीचर्स। इसके साथ आपको मिलेंगे 3 जार। ये तीनों जार बने हुए हैं स्टेनलेस स्टील में। तो पहला जार है 1.5 लीटर का ब्लेंडर, 1.2 लीटर का मिक्सर जार, 0.4 लीटर का चटनी जार और इन तीनों जार में है हार्ड स्टील शार्प ब्लेड्स। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं अगारो ब्रांड की इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर मशीन जिसमें है 750 वाट का दमदार मोटर और जो उपलब्ध है 1500 रुपये से कम कीमत में, इसके प्रोज एंड कॉन्स। इसका पहला प्रो फीचर है कि 1500 रुपये से कम कीमत में उपलब्ध होने के बावजूद इसमें दिया गया है 750 वाट का दमदार मोटर जिसमें है 100% कॉपर कॉइल। दोस्तों, सामान्यतः सभी ब्रांड के मिक्सर ग्राइंडर मॉडल के साथ मिलते हैं 1.5 लीटर का ब्लेंडर, 1 लीटर का मिक्सर एंड 0.3 लीटर या फिर 0.4 लीटर के चटनी जार। लेकिन अगारो ब्रांड का यह मिक्सर ग्राइंडर मशीन जो उपलब्ध है 1500 रुपये से कम कीमत में, फिर भी इसके साथ मिलते हैं 1.5 लीटर का ब्लेंडर, 1.2 लीटर का मिक्सर जार एंड 0.4 लीटर का चटनी जार। तो इसके साथ आपको मिलते हैं बिग साइज के जार। इसका बिल्ड क्वालिटी शानदार है और 1500 रुपये से कम कीमत में उपलब्ध होने के बावजूद इस मिक्सर ग्राइंडर सेट में है 750 वाट का दमदार मोटर और बिग साइज के जार और इसीलिए यह है चीप एंड बेस्ट ऑप्शन और इसीलिए यह मिक्सर ग्राइंडर मशीन मॉडल है वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन। जहां तक कॉन्स की बात है तो इसका ऑपरेशन थोड़ा सा नॉइसी है।
तो दोस्तों इस बात में कोई शक हुआ नहीं कि 1500 रुपए से कम कीमत में अभी सबसे बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर है अगारो ब्लिस्ट, क्योंकि इसमें है 750 वाट का दमदार कॉपर मोटर। इसके साथ आपको मिलते हैं 3 बिग साइज स्टेनलेस स्टील जार और इसका बिल्ड क्वालिटी शानदार है। दोस्तों अगारो ब्रांड के इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर मशीन को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।